उस्ताद इसकी हालत कैसे ठीक करेंगे आप? ये आपने देख लिया ना, ये इसकी हालत आपने देखी है। ये जब हम साफ़ करेंगे ना, पानी हीट करके उसके अंदर केमिकल सरफ वगैरह डाल के, ये जब हम धो के इसको मुकम्मल करेंगे फिर हम आपको दिखाएंगे कि ये देखिए शीशे की तरह होगा। ठीक है, बाकी ये आप इंतज़ार करना, हम सफाई कर रहे हैं, उसके बाद अगला पोजीशन बताएंगे आप लोग क्या करना है। ठीक है, कौन सी चीज़ ठीक है, कौन सी चीज़ ठीक नहीं है। अभी ये आपने देख लिया है जी। इसके बाद आपने देखना फिक्स 1 घंटे के बाद आपको दिखाऊंगा फ्रेश करके। ये इंशाल्लाह सारा शीशे की तरह चमकाया जाएगा। A few moments later.